Hello everyone, welcome to your own channel Scorpio Class Hindi. Today I have brought complete notes of poem Main Bhi Naam Kamata from class 7th Karnataka. In this channel you will also get chapters explanation and complete notes of class 8th, 9th and 10th. So now let's start. The first main is Ek Vakya Mein Uttar Likhiye. Means answer in one sentences. First question is, Balak roz roz kaun si khabre sunta hai? What news does the child listen every day? Answer, Balak roz roz Seema ki khabre sunta hai. The child hears the news of border every day. Seema means border. Second one, Balak apne haath mein kya lena chahta hai? What does the child want to take in his hand? Answer, Balak apne haath mein bandook lena chahta hai. The child wants to take gun in his hand. Next, Balak kisme bharti hona chahta hai? What does the child want to join? Answer, Balak fauj mein bharti hona chahta hai. He wants to join the army. Fauj means army. Next, Maa kab khush hoti hai? When is mother happy? Answer, Balak jab rashtrapati se puraskar lata hai, to maa khush hoti hai. Mother is happy when the child brings the award from the president. Next, Balak kaise bada hona chahta hai? How does the child want to grow up? Answer, Balak jhatpat bada hona chahta hai. He wants to grow up quickly. Jhatpat means quickly. The next main is do teen vakya mein uttar likhiye. Answer in 2 to 3 sentences. First question is, Balak ka man kyun masos kar reh jata hai? Why does the boy's heart remain sad? Masoskar means dukhi hona, sad. Answer, Roz Seema ki khabre sunkar balak ko fauj mein bharti hone ka khayal aata hai. Rashtrapati se puraskar paane ki ichha paida hoti hai, parantu chhota bachcha hone ke karan vah kuch kar nahi paata, isliye vah masoskar reh jata hai. So here, every day, hearing the news of border, the boy feels to join the army. Okay? Every day, hearing the news of border, the boy feels to join the army and receive award from president. But being a small child, he could not do anything. So this is the reason why he feels sad. Okay? Next question is, अगर बालक छोटा नहीं होता तो क्या करता? What would the child do if he was not small? Answer, अगर बालक छोटा नहीं होता तो हाथ में बंदूक लेकर सीमा पर खड़ा होकर देश की रक्षा करता और नाम कमाता. It means, if the child was not small, he would have stood on the border having a gun in hand and protecting the country, and also would have earned name. When you serve the country, you automatically earn your name. Yes. Next is, Balak jhatpat bada hokar kya karna chahta hai? What does the child want to do when he grows up? Answer, Balak jhatpat bada hokar फौज में भर्ती होना चाहता है. शत्रु से लड़कर देश की रक्षा कर नाम कमाना चाहता है. सो आफ्टर ग्रोइंग द चाइल्ड वॉन्ट्स टू जॉइन द आर्मी. वाई ही वॉन्ट्स टू ग्रो क्विकली? बिकॉज ही वॉन्ट्स टू जॉइन द आर्मी एंड अर्न हिज नेम फॉर द कंट्री बाय फाइटिंग विथ एनिमीज. ओके, नाउ नेक्स्ट मेन इज जोड़कर लिखिए. मैच द फॉलोइंग. रोज रोज सीमा की खबरें.
अगर न होता छोटा बच्चा, झटपट होकर बड़ा फौज में, माँ कितनी खुश होती जब मैं। दिस लाइन्स यू विल गेट फ्रॉम द पोम। नेक्स्ट मेन इज अन्य वचन रूप लिखिए। हियर यू हैव टू राइट द अदर फॉर्म ऑफ, मीन्स इफ सिंगुलर सिंगुलर इज गिवन यू हैव टू राइट प्लूरल, एंड इफ प्लूरल इज गिवन यू हैव टू राइट सिंगुलर। फर्स्ट इज खबर, खबरे। लड़का, लड़के। हाथ, हाथ। दिस विल नॉट चेंज। इन सिंगुलर ऑल्सो वी से हाथ, एंड इन प्लूरल ऑल्सो वी से हाथ। नेक्स्ट पुरस्कार, पुरस्कार। दिस विल ऑल्सो नॉट चेंज। नेक्स्ट मेन इज विलोम शब्द लिखो, मीन्स ऑपोजिट वर्ड्स। बड़ा, छोटा। बिग, स्मॉल। एक, अनेक। वन, प्लेंटी। सुख, दुख। हैप्पी, सैड। पाना, खोना। टू गेट, टू लूज। देन नेक्स्ट मेन इज द्विरुक्ति शब्दों को पढ़ो और लिखो। द्विरुक्ति शब्द मीन्स डबल वर्ड्स। यू कैन सी लाइक रोज रोज, धीरे धीरे, जल्दी जल्दी, पल पल, सुन सुनकर, मुस मुस कर। सो दीज आर रिपीटेड ट्वाइस, सो दीज आर द डबल वर्ड्स। ओके, सो हियर व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू राइट वंस अगेन द सेम वर्ड, यू हैव टू राइट वंस अगेन एज इट इज। इट इज फॉर प्रैक्टिस। ओके, सो यू कॉपी डाउन एज इट इज। देन नेक्स्ट मेन इज समानार्थक शब्द लिखो। इट मीन्स मीनिंग्स, सिनोनिम, सेम मीनिंग बट डिफरेंट वर्ड्स। खुश, खुश मीन्स हैप्पी, सो अदर वर्ड फॉर खुश इज संतोष। संतोष ऑल्सो मीन्स हैप्पी। नेक्स्ट पुरस्कार, पुरस्कार इनाम, इट मीन्स रिवॉर्ड। ओके, देन नेक्स्ट फौज, फौज मीन्स सेना, आर्मी। रोज, प्रतिदिन, इट मीन्स डेली, एवरी डे। नेक्स्ट खबर, समाचार, न्यूज। ओके, देन नेक्स्ट मेन बिना 12 कड़ी वाले, मतलब बिना मात्रा वाले कुछ शब्द लिखो। सी हियर यू हैव टू राइट वर्ड्स दैट डज नॉट हैव एनी मात्रा ऑफ आ, ई, ऊ, ए। ओके, मीन्स सिंपल वर्ड्स ऑफ टू लेटर, थ्री लेटर एंड फोर लेटर। हियर क, ल, यू कैन सी इन द फर्स्ट कॉलम क, ल, टू लेटर वर्ड इट इज, कल। सो फ, ल, फल। प, ल, पल। न, ल, नल। सो दीज आर टू लेटर वर्ड्स। नाउ थ्री लेटर वर्ड्स, प, व, न, पवन। भ, व, न, भवन। ख, ब, र, खबर। प, ल, क, पलक। सो दीज आर थ्री लेटर वर्ड्स विदाउट मात्रा। देर इज नो आ की मात्रा, ऊ की मात्रा, ए की मात्रा, नो मात्रा इज देर, ओनली सिंपल लेटर्स आर देर। देन नाउ फोर लेटर वर्ड्स, उपवन, झटपट, अवसर, अक्सर। ओके, एनी वर्ड यू कैन राइट। देन नेक्स्ट मेन इज चित्र देखो और दिए गए शब्दों की सहायता से वाक्य पूरा करो। लुक एट द पिक्चर एंड कंप्लीट द सेंटेंस विद द हेल्प ऑफ गिवन वर्ड्स। आंसर्स आर गिवन इन द ब्रैकेट। यू हैव टू चूज द राइट आंसर एंड कंप्लीट द सेंटेंस। सो हाउ इट विल बी, यह तिरंगा झंडा है, इसमें तीन रंग है, सबसे ऊपर केसरिया रंग है, बीच में सफेद रंग है, सबसे नीचे हरा रंग है, बीच वाली पट्टी पर एक चक्र है, हम तिरंगे झंडे को सलाम करते हैं। सो व्हाट इट मीन्स, इट मीन्स दैट दिस इज अ ट्राइकलर फ्लैग, इट हैज थ्री कलर्स। ऑन द टॉप वी हैव सैफ्रन,
between we have white and last we have green color. In the middle we have chakra and we salute our national flag. Okay? Then next main is इन शब्दों को पढ़ो समझो और लिखो. हियर अगेन यू दीज वर्ड्स आर फॉर प्रैक्टिस. यू हैव टू कॉपी डाउन एज इट इज. यू कैन सी उदाहरण एग्जाम्पल खबर खबर एज इट इज रिटन. सो ऑल द 9 वर्ड्स यू हैव टू राइट एज इट इज. रोज नन्हा बच्चा बंदूक झटपट फौज भर्ती पुरस्कार राष्ट्रपति. Okay, you have to practice these words, learn the spelling properly. So here we have done with all the mains. I hope this was a satisfactory video. It was helpful for you all. If you like this video and if you want more such videos, more such notes, then do hit the like button, share and subscribe my channel. Thank you. Till then, take care.